हेलो फ्रेंड्स, मैं आशीष नायक आज आपको दिखाऊंगा एक मैजिक। जी हाँ, ये जो आपके सामने दो बर्ड्स यानी दो चिड़िया दिख रहे हैं, देखने में ऐसा लगता है कि दोनों एक दूसरे से नाराज हैं। अब मैं यहाँ पर एक मैजिक करूंगा कि ये दोनों बर्ड्स एक दूसरे से लिपट जाएंगी। जी हाँ फ्रेंड्स, इस चित्र को कृपया ध्यान से देखें। मैजिक हो रहा है इन दोनों की आंखों में, ध्यान से देखें, देखते ही रहें। और ध्यान से देखें, ये दोनों बर्ड्स एक दूसरे से लिपटे हुए हैं। हमारा ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।